Hello children, welcome back. How are you all? Hope you all are fine and staying safe at your home. Let's start today's video. Class 1, Subject Reasoning. Chapter 2, 22, Sitting Arrangement. Lecture number 3. Children, as you all know that we are continuing chapter number 22, that is Sitting Arrangement. So in this series, this is our lecture number 3. Two lectures we have done earlier in which we discussed horizontal sitting, circle sitting. Today we are going to do geometrical shape sitting. Circle sitting is also geometrical shape sitting, but in this video today we are going to do arrangement in rectangular form. Let me make you clear what is rectangle. Rectangle is a geometrical shape in which the opposite side are equal in length, जिसमें opposite side एक दूसरे के equal होती है length में, which I have described in you in mathematics also. Okay children, so let's get started. This is a rectangle. Okay, आपको ये क्या लग रहा है? Rectangle है. इसमें this side and this right side are equal to each other. This upside and this downside equal to each other. Okay, this is a rectangle. In this rectangle, some children are sitting. Let us see. One, Sohan. And here we are going to start in clockwise. As we did previously, जैसे हमने previous lecture में किया था, clockwise हम start करते हैं. Okay, जैसे clock move करते हैं ना, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, and 12. Similarly, we will do clockwise here. यहां से start करेंगे, then go like this. Okay, आप opposite नहीं move करेंगे. कैसे move करना आपने? ऐसे clockwise सीधा. So जो भी आप answer करेंगे according to this series. Okay, clockwise ही आप answer करोगे. So here we will start Sohan. After that Priya, then Zoya, Hiren, Sony, Parv, Kiran, Rohan. Okay, so these, let us count 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. These 8 children are seated in a horizontal arrangement. ये सारे बच्चे horizontal arrangement पे बैठे हैं, अंदर की तरफ face करके. okay? किस तरफ? इन्होंने अंदर की तरफ face किया, means सबके face एक दूसरे के सामने है, आमने सामने करके बैठे सारे बच्चे. Okay, in this rectangle, let me make you clear, this is the side as I have described you earlier, and this is the corner. ये हमारे corner होते हैं, 1, 2, 3, and 4. In a rectangle there are total 4 corners. Okay, so यहाँ पर हमारे पास इस rectangle में 4 corners and 4 sides हैं. कुछ बच्चे corner पे बैठे हुए हैं और कुछ sides पर हैं. Okay, rectangle के properties मैं आपको earlier ही describe कर चुकी हूँ बच्चों, तो आपको इसमें ज्यादा कंफ्यूजन नहीं होगी. आफ्टर दैट, ऑन द बेसिस ऑफ दिस अरेंजमेंट वी हैव टू गिव द आंसर ऑफ सम क्वेश्चंस. लेट अस सी. 8 चिल्ड्रन आर सिटिंग इन अ रेक्टेंगुलर फॉर्म क्लॉकवाइज. गिव आंसर ऑफ द फॉलोइंग क्वेश्चंस. ओके चिल्ड्रन, रेक्टेंगुलर आई डिस्क्राइब, दिस इज रेक्टेंगुलर पोजिशन, दिस इज रेक्टेंगुलर फॉर्म, एंड क्लॉकवाइज, this is clockwise. okay, I have explained you. clockwise मैंने इसको specially write किया so that you can give the answer of every question on the behalf of clockwise arrangement. ताकि आप clockwise के answers दो. आपको ऐसे उल्टा move नहीं करना, ये anti-clock होगा. आपको ऐसे move करना है clockwise. okay. after that, here we have some questions. let us see what are these. number one, question number one. who is seated इन फ्रंट ऑफ किरण. किरण के फ्रंट में कौन बैठा है? हियर इज किरण, एंड इन फ्रंट ऑफ किरण देयर इज जोया. फ्रंट होता है बिल्कुल सामने, बिल्कुल ऑपोजिट. तो इसके सामने बिल्कुल कौन बैठा है? जोया. ये इसके साइड में है, दिस इज बिसाइड्स, दिस इज ऑल्सो बिसाइड्स, बिसाइड्स, एंड दिस इज डायगनली, बट डायगनली वी आर नॉट काउंटेड. एंड दिस इज इन फ्रंट ऑफ किरण, इट मीन्स जोया. जोया फ्रंट में है. सो हियर वी आर गोइंग टू राइट जोया. गॉट इट चिल्ड्रन? इन फ्रंट मतलब बिल्कुल सामने, जैसे सोहन के सामने सोनी, जोया के सामने किरण,
एंड रोहन के सामने डायगनली हिरेन, प्रिया के सामने डायगनली पर्व. सो डायगनली मैं आपको नहीं करवा रही हूँ, ओनली सिंपल पोजिशंस. क्वेश्चन नंबर टू, हु इज सिटेड एट द सेकेंड कॉर्नर. सेकेंड कॉर्नर पर कौन बैठा हुआ है. चिल्ड्रन वी हैव डन कॉर्नर्स, दिस इज एंड वी आर डूइंग क्लॉकवाइज. ओके, कीप दिस थिंग इन योर माइंड, वी आर डूइंग क्लॉकवाइज. हम क्लॉकवाइज कर रहे हैं. सो क्लॉकवाइज में हमने यहां से स्टार्ट किया, तो यहां से स्टार्ट करने पर दिस इज आर फर्स्ट कॉर्नर. फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड एंड दिस इज फोर्थ. सो फर्स्ट पर प्रिया, सेकेंड पर हिरेन. सो हियर वी आर राइटिंग हिरेन. अब क्या राइट करोगे यहाँ पे, हिरेन. ओके चिल्ड्रन, सो लाइक दिस यू हैव टू गिव द आंसर्स ऑफ दिस क्वेश्चंस. और अरेंजमेंट कैन बी गिवन इन एनी फॉर्म, इट मे बी रेक्टेंगुलर, स्क्वायर, ट्राइंगल और क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज, सर्कुलर, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल फॉर्म, एनी वन, पैरेलल लाइंस ऑल्सो. ओके, सो हियर वी हैव डन. नाउ लेट अस टेक योर होमवर्क. एंड योर होमवर्क इज, अरेंजमेंट वुड बी दिस वन. एंड सिमिलरली एट चिल्ड्रन आर सिटिंग इन अ रेक्टेंगुलर फॉर्म क्लॉक वाइज. गिव आंसर ऑफ द फॉलोइंग क्वेश्चन. आपको इन क्वेश्चन के आंसर करना है. क्वेश्चन नंबर वन वुड बी, वो हु इज सिटेड एट थर्ड कॉर्नर. कॉर्नर आई हैव डिस्क्राइब्ड टू यू. कॉर्नर क्या होते हैं, आपको थर्ड कॉर्नर पर बताना है. हु इज सिटेड जस्ट लेफ्ट टू सोहा. आपको लेफ्ट एंड राइट हैंड आई हैव डिस्क्राइब्ड, जिसे आप राइट करते हो यूजली दैट इज योर राइट हैंड एंड द अपोजिट वन इज योर लेफ्ट हैंड. सो आपको देखना है, सपोज सोहा, वेयर इज सोहा. सोहा, सोहा का फेस इनसाइड है, मतलब सभी बच्चों का फेस इनसाइड है. ओके, सो सोहा का राइट हैंड ये वाला होगा, लेफ्ट ये वाला. आपको आंसर अपने आप फाइंड आउट करना है. नेम द चाइल्ड हु इज इन फ्रंट ऑफ रूही. रूही के फ्रंट में जो चाइल्ड है, आपको उसका नेम राइट करना है. क्वेश्चन नंबर फोर, नेम द चाइल्ड हु इज थर्ड लेफ्ट टू कीर्ति. जो कीर्ति से थर्ड लेफ्ट पर है. बेटा सारे बच्चे अंदर फेस कर कर बैठे हैं, इट मीन्स दिस इज द राइट हैंड साइड, दिस इज लेफ्ट हैंड साइड. और हम क्लॉकवाइज घूम रहे हैं, इसलिए आप ऐसे मूव करोगे. इस बच्चे का ये लेफ्ट होगा कीर्ति का, इस बच्चे का ये राइट होगा. तो आपको थर्ड लेफ्ट काउंट करना है, मीन्स लेफ्ट हैंड पर थर्ड बच्चा. क्वेश्चन नंबर फाइव, हाउ मैनी टोटल चिल्ड्रन आर सिटेड हॉरिजोंटली. टोटल कितने बच्चे हैं जो हॉरिजोंटली बैठे हैं. चिल्ड्रन दिस थिंग आई हैव डिस्क्राइब्ड, हॉरिजोंटल पोजिशन कौन सी होती है, वर्टिकल पोजिशन कौन सी होती है. दिस टाइप ऑफ पोजिशन इज हॉरिजोंटल, जो स्लिपिंग लाइन्स के जैसे होती है. दिस इज वर्टिकल. सो फाइंड आउट योर सेल्फ. ओके चिल्ड्रन, नाउ लेट अस डिस्कस द होमवर्क सोल्यूशन ऑफ प्रीवियस लेक्चर. इन द प्रीवियस लेक्चर दिस वॉज योर अरेंजमेंट, दिस वॉज सर्कुलर. गिव द आंसर, गिव आंसर ऑफ द फॉलोइंग क्वेश्चन ऑन द बेसिस ऑफ गिवन अरेंजमेंट. क्वेश्चन नंबर वन, हाउ मेनी टोटल बॉयज आर सिटेड इन दिस अरेंजमेंट. इस अरेंजमेंट में टोटल कितने बॉयज हैं. सो हियर रोहन, नमन, सुम, थ्री बॉयज. क्वेश्चन नंबर टू, हु इज सिटेड सेकेंड लेफ्ट टू रितु. रितु से सेकेंड लेफ्ट, बेटा इसमें भी हम क्लॉकवाइज ही मूव कर रहे थे ना. सो रितु यहां पर है, दिस इज रितु राइट हैंड, दिस इज लेफ्ट हैंड. तो रितु के लेफ्ट पर कौन है, फर्स्ट नंबर पर रोहन, नमन, सेकेंड पर जानवी. क्वेश्चन थ्री, हाउ मेनी टोटल गर्ल्स सिटेड इन दिस अरेंजमेंट. इसमें टोटल कितनी गर्ल्स हैं. फर्स्ट वन रितु, जानवी एंड देन काजल. सो हियर वी हैव टोटल थ्री. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर, हु इज सिटेड नेक्स्ट टू काजल. काजल से नेक्स्ट कौन बैठा हुआ है, वेयर इज काजल. बेटा वी आर डूइंग क्लॉकवाइज, तो आप ऐसे मूव कर रहे हो. ओके, सो यहां काजल है, तो काजल से नेक्स्ट कौन होगा, रोहन. क्वेश्चन नंबर फाइव, नेम द बॉय सिटेड बिटवीन रितु एंड जानवी. रितु एंड जानवी के बीच में जो बॉय है, उसका नेम आपको बताना है. वेयर इज रितु, हियर इज रितु. वेयर इज जानवी, हियर इज जानवी. रितु एंड जानवी के बीच में कौन सा बॉय है, नमन. तो आंसर इज नमन. गॉट इट चिल्ड्रन. सो हियर वी हैव डन एंड वी हैव डिस्कस्ड द होमवर्क सोल्यूशन ऑफ प्रीवियस लेक्चर ऑल्सो. आई होप यू हैव गॉट इट. सिटिंग अरेंजमेंट इज वेरी इजी, देर इज नो डिफिकल्टी. द मेन थिंग यू हैव टू कीप इन योर माइंड,
आपको सिर्फ ये याद रखना है कि आप क्लॉकवाइज मूव कर रहे हो या एंटी क्लॉकवाइज। अभी तक मैम ने तीन अरेंजमेंट्स आपको कराई है, तीनों क्लॉकवाइज है, एंटी क्लॉक कोई भी नहीं है। तो आपको राइट हैंड लेफ्ट हैंड याद रखना है। आप इसको कैसे कर सकते हो, देखो मैम ने बताया सारे बच्चे अंदर फेस करके बैठे हैं, ओके। तो उस बच्चे के प्लेस पे आप खुद को रख लो। सपोज अगर आप यहाँ पर बैठे होंगे तो आपका राइट हैंड कौन सा होगा? सपोज आप यहाँ बैठे होंगे तो आपका राइट हैंड कैसा होगा? अगर आप इसके प्लेस पर बैठे होंगे, इसके प्लेस पर, तो आप जब अंदर की तरफ फेस करके बैठोगे तो आपका राइट हैंड कौन सा होगा? आप जिससे लिखोगे वो हैंड किस तरफ होगा? दिस साइड होगा ना। तो आप प्लेसेस पर सिटिंग अरेंजमेंट में बेटर होगा कि आप अपने आप को अज्यूम करके चलो। सो द क्वेश्चंस वुड बी वेरी इजी। ओके चिल्ड्रन, सो हियर आई एम डन। लेट्स मीट इन द नेक्स्ट वीडियो। टिल देन बाय बाय, टेक केयर।